पैसों के लालच ने एमपी और राजस्थान के 20 बच्चों की जान ले ली। बात करते हैं कोल्ड ड्रिंक फर्स्ट सिरप की, जिसको पीने से बच्चों का कफ ठीक होना तो दूर, उनकी किडनी फेलियर हो गई और डेथ हो गई। इसका रीजन है डाइइथाइलिन ग्लाइकॉल, जो सस्ता सॉल्वेंट है और पेट इंडस्ट्री में यूज होता है। लेकिन इसको कफ सिरप में भी यूज किया जा रहा है क्योंकि इसका टेस्ट भी स्वीट है और वो इन सिरप में डाला जाता है ताकि बच्चे मीठे की वजह से इसे पी लें। लेकिन इसका लेवल अगर 1% से ज्यादा हुआ तो ये जहर बन जाता है, स्पेशली बच्चों के लिए जिनका इम्यून सिस्टम बहुत वीक होता है। कोल्ड ड्रिंक में इसका लेवल 45% था। अब फार्मा कंपनी सस्ती दवाई बनाने के लिए इसका यूज करती हैं, जबकि सॉर्बिटोल नाम का सेफ बट महंगा ऑप्शन अवेलेबल है। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले उज्बेकिस्तान और अफ्रीका के गैम्बिया में भी बच्चों की डेथ हुई थी इंडियन कफ सिरप की वजह से। सरकार तो सुनने वाली है नहीं, ना ही बैन करने वाली है ग्लाइकोल को। आप खुद समझदार बनिए और ब्रांडेड दवाई ही लें। थोड़ी महंगी होगी लेकिन जान बच जाएगी।